रेनू जी, आपका फोन बज रहा है। आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है रेनू जी। आप जहाँ कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। रेनू जी प्लीज पिक अप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे। आपका आने वाला फोन की घंटी बार बार बज रहा है। आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए।